बीवी कहने लगी हमसे, खर्राटे बहुत लेते हो कसम से। जो छेड़े तुमने सुर और साज, मोबाइल में रिकॉर्ड कर रखी है सब आवाज। वो रिकॉर्डिंग हमें सुनाने लगी, मोबाइल से बड़ी खतरनाक आवाज आने लगी। चेहरे के एक्सप्रेशंस देख रहे थे उनके, डर तो हम भी गए वो आवाज सुन के। हम इतने भी दोषी नहीं, बाद में समझ में आया था, क्योंकि बीवी ने उसे फुल वॉल्यूम पर चलाया था।